अस्सलामुअलैकुम। आप लोगों ने गीज़र तो देखा होगा, ठीक है। और गीज़र के अंदर जो मटेरियल पड़ा होता है वो आप लोगों को नहीं पता होगा क्या होता है। तो इस वीडियो में आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखें, ये गीज़र होता है ना, उसके अंदर का जो मटेरियल होता है वो ये वाला है। ये आप लोगों के सामने, ये आप देख सकते हैं। ये इसके अंदर पड़ा होता है, ये गीज़र है, ठीक है।